प्यारे दर्शकों, नवीं खबर से विचार चर्चा करने लई तुहाडी सेवा च हाजिर हाँ। आओ प्रोग्राम शुरू करन तो पहला फतेह दी सांझ पाईए। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। जिवें आप जी नूं पता ही है कि अज पार्लीमेंट विच मोदी सरकार ने दूसरा रेल बजट पेश किया और लोगों नूं, आम जनता नूं, देश की जनता नूं इस बजट तो बहुत सारियां उम्मीदां सन और इस ते यह बजट किन्ना क जनता दी उम्मीदा दे पूरा उतरिया, इस बारे विचार चर्चा करन वास्ते मेरे नाल हाजर ने रोजाना पहरेदार दे मुख संपादक सरदार जसपाल सिंह हेरा। हेरा साहब, जिहड़ा अज बजट पेश किया गया पार्लीमेंट दे विच केंद्रीय रेल मंत्री सुरेश प्रभु वालों, ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਨਤਾ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ 'ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਖਰਾ ਉਤਰਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਹਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਸੁਰੇਸ਼ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਹ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਲੋਕ ਸਭਾ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਸੀ, ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੇ ਕੈਸੇ ਹੋਗਾ, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਵੀ ਦੋ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਜੋ ਕੁਝ ਇਸ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਸ਼ਟ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਸੁਰੇਸ਼ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਖੁਦ ਇਹ ਗੱਲ ਮਤਲਬ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਆ ਕਿ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਉਮੀਦਾਂ 'ਤੇ ਖਰੇ ਨਹੀਂ ਉਤਰ ਰਹੇ। ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਲਾਲੂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਯਾਦਵ ਜਿਹੜੇ ਰੇਲ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ ਆ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਇਹ ਰਿਕਾਰਡ ਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਉਹ ਰੇਲਵੇ ਮੰਤਰੀ ਰਿਹਾ ਉਹਨੇ ਰੇਲ ਭਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਸ ਬਜਟ 'ਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਪ੍ਰਗਟਾਉਂਦਿਆਂ ਕਿ ਖੋਦਿਆ ਪਹਾੜ ਨਿਕਲੀ ਚੂਹੀਆ, ਚੂਹੇ ਦੀ ਥਾਂ ਉਹਨੇ ਚੂਹੀਆ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ, ਚੂਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਹਾਂ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ TMC ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਲਵੇ ਮੰਤਰੀ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਟਿੱਪਣੀ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ, ਨਿਤੀਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਬਿਹੁਦਾ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਆਖਿਆ ਵਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਇਸ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਸੁਰੇਸ਼ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਉਹਨੇ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਜਟ ਆ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮਤਲਬ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਉਮੀਦਾਂ 'ਤੇ ਖਰਾ ਉਤਰਨ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੀ ਉਮੀਦ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਆ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪ ਚੰਗਾ ਕਮਾਂਡਰ ਹੋਣ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਆ ਸਿਪਾ ਸਲਾਰ ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਕੀਤੀ। ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਓਵਰਆਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਅੰਤਰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆ ਕਿ ਇਸ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ 'ਚ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ 'ਚ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਟ੍ਰੇਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਰੇਲ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ, ਜਦਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਰੇਲਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਰੂਟ 'ਤੇ, ਆਹ ਰੂਟ 'ਤੇ, ਆਹ ਰੂਟ 'ਤੇ, ਆਹ ਰੂਟ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਰੇਲਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਚੱਲਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਰੇਲਵੇ ਬਜਟ 'ਚ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਯਾਤਰੀ ਭਾੜਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਲ ਕਿਰਾਇਆ ਵਾ ਉਹੀ ਲਾਗੂ ਰਹੂਗਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਲ ਕਿਰਾਏ ਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਯਾਤਰੀ ਰੇਲ ਕਿਰਾਇਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਰੇਲ ਯਾਤਰੀ ਭਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਾਧਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਪਰੰਤੂ ਇਸ ਬਜਟ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਬਾਰ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਵੀਂ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪਰੰਤੂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਸੰਸਾਰ ਪੱਧਰ 'ਤੇ
कच्चे तेल दीआं कीमतां च बहुत कमी आई आ, बहुत घटियां ने उहदे मद्देनज़र तकरीबन साडे देश च वी आ पिछले 5-6-8 महीनियां दे विच जो उहदी मोदी सरकार बणी आ 8-10 रुपये प्रति लीटर जिहड़ा डीजल आ उह घट होया, उहदी कीमतां च कटौती होई। सो लोग ये उम्मीद करते सी क्योंकि जे डीजल सस्ता होया, जे अगे डीजल महंगा होने का बहाना ला के रेल का किराया जिहड़ा वधाया जांदा सी, बसां का किराया वधाया जांदा सी, ते हुण जदों डीजल घटिया वा तां उस किराए दे विच कटौती क्यों नहीं हुई, वह किराया घटाया क्यों नहीं गया। सो ये प्रश्न तो जरूर उठाया, सो किराया नहीं वधाया वह वक्री गल आ, लोग तो यह उम्मीद करते सी कि किराया जिहड़ा वह घटाया जाऊगा, परंतु मोदी सरकार ने किराया नहीं घटाया। अगली गल जिहड़ी कि रेल भाड़े च वाधा किया गया, सो जदों रेल भाड़े च वाधा होगा तो असीं समझदे हां कि समान की जे ढोआ ढोआई दा मुल वधूगा तो समान दीआं कीमतां च वी वाधा होगा, बिल्कुल टोटल कॉस्ट दे विच। इहदे नाल देश च जिहड़ी महंगाई आ उहदे च चाहे मतलब असीं इह देख लईए कि उहदे विच कितना वाधा हुंदा, इह तां आउण वाला समां दसूगा, परंतु देश दे विच जिहड़ी महंगाई आ उहदे च इह रेलवे बजट आ जिहड़ा इस करके वाधा करेगा क्योंकि रेल भाड़ा वा जिहड़ा माल भाड़ा वा जिहड़ा उहदे च वाधा होया। सो अगली गल जिहड़ी इस बजट दे विच मैं समझदा कि 21वीं सदी दी जिहड़ा 1.5 दहाका लंघ रहा उहदा रेलवे बजट आ, सो उहदे संबंध दे विच जे असीं गल करिए कि इस रेलवे बजट च सुरेश प्रभु ने जिहड़ी रेलां दी रफ्तार है उहनूं वधाउण वल उहनें विशेष रूप च ध्यान दित्ता कि रेलों की रफ्तार आ जी तकरीबन के 200 किलोमीटर प्रति घंटा वाली जड़िया रेलों ने वो उन्होंने गिनती वधाने की भी गल की गई आ, जड़िया आम रेलगड्डिया चल दया ने रफ्तार आ जी भी वधाने की गल की गई है। समय की मंग आ, समय की लोड़ आ कि अज देश दे विच तेज़ रफ्तार रेलगड्डिया क्योंकि अब समा किसी को भी नहीं, छेती तो छेती हर कोई आपू अपनी मंजिल से आपू अपने कामों पर पहुँचना चाहता। सो ये जड़ा वाधा किया गया रफ्तार दे विच रेलवे की रफ्तार दे विच ये बिल्कुल मैं समझदा कि शलाघा योग है, तो समय की लोड़ अनुसार है। परंतु जी अगली गल साडे देखण वाली है कि जी बुलेट ट्रेन की गल की गई है, ये साडे देश के जिहड़े पुराने अंग्रेजां दे समय के ट्रैक ने, विछे हुए ट्रैक ने, उन्हां ते किन्नी सफल होगी, नवें ट्रैक ने जिहड़े ओह किन्नी देर च विछणगे। सो ये समझदा कि देखण वाली गल है कि ये वध जिहड़ा वादा किया गया तेज़ रफ्तार रेलगड्डियां दा ये कदों ते किवें पूरा होगा। जे देखिया जाए कि आपां चंडीगढ़ लुधियाना रेल लाइन का देख लीए कि इन्होंने साला वधी लाते उस ट्रैक में पूरा करने वास्ते, बिल्कुल बिल्कुल, और इस तरह कोई संभावना नहीं लगती कि यह बुलेट ट्रेन जिहड़ा ऐलान करते हैं उन्हें लिया सकणगे। नहीं देखो उहदे लई जरूरी यह है कि आप वेख रहे हैं कि जिन्नियां भी साडियां रेल ट्रैक्स ने, रेल पटड़ियां ने जिहड़ियां उन्हां नूं कैरी तो दूरी किया गया, दूरी तो तीरी किया गया, तीरी तो चौरी किया गया। सो हुण लोड़ यह आ कि जिहड़ियां तीरी चौरियां रेल ट्रैक्स ने, रेल पटड़ियां ने जिहड़ियां उन्हां दी गिणती आ जिहड़ी उह वधाई जावे, ते जदों तक वह गिणती नहीं वधाई जांदी उदों तक ये जिहड़ी चाहे तेज़ रफ्तार दीआं रेलगड्डियां दी गल करिए, चाहे रेलगड्डियां दी गिणती च वाधे दी गल करिए, उदों तक यह संभव नहीं। भावें कि सुरेश प्रभु ने जिहड़ा ये रेलवे का बजट पेश किया उहदे विच 19,820 करोड़ रुपया जिहड़ा वह सिर्फ इस गल लई रख्या गया कि जिहड़ियां रेल पटड़ियां ने इन्हां नूं दूरी तो तीरी, तीरी तो चौरी करन दी आ जिहड़ी वह योजना वा वह लिखी गई है। ठीक है जी, हीरा साहब अगली जिहड़ी गल आ वह अज दे इतिहास बारे आ, जिहड़ा अज दा दिन आ बड़ा महत्वपूर्ण दिन आ, तुसीं अज दे इतिहास ते की चरण पाओगे? परमजीत सिंह जी, अज का जे असी इतिहास की गल करिए ये दो तीन अजिहां घटनावां ने जिहड़ियां सिख इतिहास नाल भी संबंधित ने, सिख पंथ नाल भी संबंधित ने, तो इतिहास दीआं बड़ियां अहम घटनावां ने। जे असी पहली घटना की गल करिए उहदे विच बब्बर अकाली ने जिहदे विच किशन सिंह जी गड़गज ते उहनां दे होर पंज बब्बर साथी सी जिहड़े जिन्हां नूं अज दे दिन 26 फरवरी वाले दिन उन्होंने फांसी दी गई सी बब्बर अकालिया। परंतु जे असी गल करिए देश की आज़ादी दे विच बब्बर अकाली लहर की, तो मैं समझदा कि ये लहर है जिहड़ी भावें कि इस लहर नूं उह स्थान नहीं मिलिया होया जे देश की आज़ादी की लड़ाई की असी इतिहास फरोलीए, तो उहदे विच जिहड़ी बब्बर अकाली लहर आ उहनूं उह स्थान नहीं मिलिया होया जिहड़ा कि मिलना चाहीदा, क्योंकि बब्बर अकाली लहर आ जिहड़ी ये एक देश की आज़ादी की बुनियाद बनी।
सो इस लहर ने देश की आज़ादी के परवाने आ जोड़े वो पैदा किए तो अंग्रेजा के मन के एक खौफ भी सी जड़ा वो इस लहर ने पैदा किया कि इस देश से लंबा समा राज करना संभव नहीं। तो अगली गल जी मैं इस ही लहर के नाल गल करदा जे असी अज के दिन 26 फरवरी वाले दिन किशन सिंह जी गड़गज जिन्हों बबर अकाली वजो फांसी चढ़ाई गई सी उन्होंने 5 होर साथियों के नाल उन्होंने बारे जो असी गल करिए अकाली दल के जनरल सकत्र सी उन्हां कोल अकाली दल की मतलब जनरल सकत्र सी जिहड़े जिन्हां ने मतलब देश की आज़ादी च एडा वड्डा योगदान पाया। परंतु जदों असी उन्हां दी गल करदे हां कि किसे वेले अकाली दल के जनरल सकत्र किशन सिंह गड़गज वर्गे बब्बर हुंदे सी तो जे असी अज गल करिए ते अज साडे कोल अकाली दल के जनरल सकत्र ओह ने जिन्हां दे सिर ते ना दस्तार आ ना केस आ ना मूँह ते दाड़ा। सो अकाली दल दे जे असी मतलब उस सफर की गल करांगे कि कित्थे एक पासे गड़गंज इस अकाली दल का जनरल सकत्र सी किशन सिंह ते कित्थे जे अज दे असी जनरल सकत्रां की गल करिए जिहड़े कि अपने पार्टी प्रधान अगे कदे मूँह भी नहीं खोल सकते। सो मैं समझदा कि जे असी ये कह दिए कि गड़गंज तो गूंगापण अकाली दल दे सफर की जे असी गल करिए भी गड़गंज ते गूंगापण गड़गंज तो भाव गज्जण वाला गज्जण वाला ते अज दा जिहड़ा जनरल सकत्र है अकाली दल दे चाहे उन्हां दी गिणती असीं किन्नी कर लईए ते उन्हां दे विच ओ लोग भी ने जिन्हां दी मैं पहलां गल कीती है जिन्हां दा सिक्खी सरूप भी है नहीं ते जिन्हां ते मतलब भ्रिष्टाचार दे दोष भी लगे हुए ने ते उन्हां ते पैसा सरकार दा पैसा जिहड़ा उहदे हड़प्पण दे दोष भी लगे हुए ने। सो ओ लोग ने अज अकाली दल दे जनरल सकत्र ने। सो जदों असीं अज दे दिन दी गल करदे हां इक पासे असीं बब्बरां दी उस महान शहादत दी गल करदे हां उन्हां बब्बरां दी जिहड़े किसे समय इस अकाली दल दे जनरल सकत्र सी। सो जदों असीं उस इतिहास की गल करते हाँ कि जदों उन्हां नूं फांसी दित्ती गई तो किस तरह उन्होंने हस के फांसी के रस्से चूमिया तो किस तरह उन्होंने अदालत के सामने अपने अकवालिया बयान दिते कि सानू इस गल का माण आ कि असी अपने देश की आज़ादी एडा वड्डा योगदान पाया वा देश की आज़ादी असी ये जो कुछ भी साढ़े ते दोष लाए गए ने असी ये किए ने। सो वो व्यक्ति जिन्हां ने इन्नियां कुर्बानियां कीतियां ते कित्थे अज दा इतिहास क्योंकि मैं हमेशा जदों असीं गल करदे हां कि जदों असीं पुराने इतिहास की गल करदे हां तां उहनूं नवें दे संदर्भ च जरूर देखना चाहीदा। सो जे असीं सरदार किशन सिंह गड़गज बब्बर अकाली दे महान इतिहास महान शहादत की गल करांगे तां सानूं अज दे अकाली आ जिहड़े ये भी जरूर उहदे नाल नाल याद आउंदे आ ते इहनां दा किरदार आ जिहड़ा उह विखाई दिंदा। इत्थे इत्थे मैं इक गल तुहाडे नाल जरूर करनी चाहांगा कि अकाली दल की सरकार और किशन सिंह गड़गज जनरल सकत्र रहे ने और सरकार होने के बावजूद श्रोमणी अकाली दल ने किशन सिंह गड़गज नूं अज याद ही नहीं किया। गल तो सिर्फ ये है कि असं हमेशा यह गल करते हैं कि अकाली दल ने तो कदे अपना जिहड़ा इन्हां दा श्रोमणी अकाली दल का जिहड़ा मतलब स्थापना दिवस होंदा कदे वह नहीं हुण इन्हां नूं याद आउंदा ते वो महान योधे जिन्हां ने इस अकाली दल नूं शहीदां दी जथेबंदी बनाया अज जदों इन्हां नूं लोड़ पैंदी आ तां इह इस गल दी जरूर वरतों करदे आ कि इस शहीदां दी जथेबंदी आ जी इह सिखां दी नुमाइंदा जमात आ जी इह पंथ दी सरमौर जथेबंदी आ जी। परंतु जदों उह व्यक्ति जिन्हां ने अपनियां जानां वार के इस जथेबंदी नूं शहीदां दी जथेबंदी बनाया जिस तरह तुसीं गल कीती आ उहनां दी याद ना इन्हां नूं कदे आउंदी आ क्योंकि इन्हां दे ते उहनां दे किरदार 'च जमीन असमान दा फर्क आ गया। शायद मैं समझदा कि जदों इह उहनां दे किरदार वल वेखणगे तो इन्हां दी पग भी हो सकदा कि उपर असमान वल वेखदियां दी थले डिग पवे पिछले पासे तो इन्हां नूं अपने आप च शर्म भी जिहड़ी शर्मशार होना भी महसूस होवे वी कित्थे वो महान किरदार ते कित्थे अक्सर नूं आत्मा तां आपदी दसदियां ने कि मैं कित्थे खड़ा। सो इस कारण ये लोग ने जिहड़े उहनां महान शहीदां नूं जिन्हां ने इस जथेबंदी नूं शहीदां दी जथेबंदी बनाया याद नहीं करनगे। तो अगली गल जिहड़ी अज दे दिन नाल संबंधित है वह भी जिस तरह असीं गल कर रहे हैं कि अज दे अकालियां नाल ही संबंधित है कि 1984 की 27 फरवरी वाले दिन प्रकाश सिंह बादल जथेदार गुरचरण सिंह टौड़ा सुरजीत सिंह बरनाला बलवंत सिंह रामू वाली एक कौम वालों फैसला होया सीगा कि भारतीय संविधान की धारा 25(2) जिहड़ी सिखां नूं हिंदू धर्म का हिस्सा दसदी आ उस धारा नूं खत्म कराउण लई उह धारा दीआं कापियां ने जिहड़ियां उह साड़ियां जाण क्योंकि भारतीय संविधान का हिस्सा ये धारा। सो भारतीय संविधान के हिस्से नूं साड़ना मैं गुनाह
भारतीय संविधान भारतीय कानून अनुसार वह गुनाह वा कि तुम भारतीय संविधान के हिस्से भारतीय संविधान किसी भी तरह तुम उन्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकते साड़ नहीं सकते किसी तरह वो बेअदबी नहीं कर सकते। सो इन अकाली आगुआ ने जिस तरह पार्टी वालों फैसला किया गया 27 फरवरी 1984 वाले दिन दिल्ली च भारतीय संविधान की धारा 25(2) दियां फोटोस्टेट कापियां ठीक है ओरिजिनल नहीं उहदियां फोटोस्टेट कापियां इन्हां वल्लों साड़ियां गईयां सी इन्हां दे दूसरे साथियों ने भी वक्खो वक्खरे थावां ते साड़ियां सी। परंतु हुण सवाल यह पैदा हुंदा कि अज वह प्रकाश सिंह बादल जिन्हों उस वेले यह लगता सी कि उस वेले संत बाबा जरनैल सिंह खालसा भिंडरां वालियां दी चढ़त दा समां सी ठीक है फरवरी 1984 की गल असी कर रहे हैं उन्हां दी चढ़त दा समां सी समुची कौम दे विच ओह मतलब महानायक वजो उभर चुके सी पूरी कौम सी जिहड़ी उस वेले उन्हां दे पिछे सी इन्हां नूं इह लग रहा सी कि असी सारे जिहड़ी पुरानी मतलब अकाली दल की लीडरशिप सी जिहड़ी ओह लीडरशिप आ जिहड़ी ओह हाशिए ते जा चुकी सी। सो उस वेले इन्हां नूं सी कि असी जे सिखां हक्कां दी सिख मुद्दियां दी सिख समस्यावां दी गल नहीं करांगे तां जो कुछ माड़ा मोटा माण सत्कार सिखां दे विच साडा हैगा उह वी खतम हो जाऊ। सो उह अपनी उस सियासी खेड दी पूर्ती लई अपनियां सियासी रोटियां सेकण लई अपनी सियासी होंद बचाउण लई इन्हां आगुआं ने भारतीय संविधान की धारा 25(2) दियां कापियां सी जिहड़ियां उह साड़ियां अज दे दिन। परंतु अज जे असी गल करिए कि उही प्रकाश सिंह बादल जिन्हां ने अज तो 31 वरे पहला भारतीय संविधान की धारा 25(2) दियां कापियां साड़ियां सी कि यह सिखां नूं वक्खरी कौम प्रवान नहीं करती सिखां नूं हिंदू धर्म का अंग प्रवान करती है असी इहनूं प्रवान नहीं करते असी इहनूं मंजूर नहीं करते। परंतु अज वह पंजाब के मुख्यमंत्री भी ने ते उसे पार्टी दे जिस पार्टी ने उन्होंने उस वेले हदायत की सी कि आ कार्रवाई आ जिहड़ी पार्टी वल्लों की जानी चाहिए आ उस पार्टी दे वो सरप्रस्त ने उन्हां दा पुत्र उस पार्टी का प्रधान आ। ते दूजे पासे जे असी गल करिए कि इन्हां दी जिहड़ी भाईवाल पार्टी आ जिहड़ी अज केंद्र च सत्ता च आ उस पार्टी की जिहड़ी मां आ संघ आ भगवा ब्रिगेड आ उहदे वल्लों मतलब शरेआम यह आख्या जा रहा कि सिख धर्म आ जिहड़ा वह हिंदू धर्म का अंग आ सिख हिंदू धर्म का अंग ने ते कौम वल्लों इस गल का विरोध किया जा रहा निरंतर विरोध किया जा रहा। परंतु सरदार प्रकाश सिंह बादल ने अज तक संघ परिवार नू भाजपा नू कदे इस गल की चेतावनी नहीं दिती कि जे तुसी सिखां नू हिंदू धर्म का अंग दसोंगे तो साडा ते तुहाडा कोई रिश्ता नहीं रहूगा। बिल्कुल जी बिल्कुल असी भारतीय संविधान की इस धारा नू प्रवान नहीं करते। प्रकाश सिंह बादल ने कदे अज तक ये मंग नहीं की मंग जरूर की है कि मेरी नूँह नूँ केंद्रीय मंत्री बना दो। प्रकाश सिंह बादल ने कदे ये मंग नहीं की कि अज जदों साड़ी भाईवाल सरकार केंद्र च बैठी आ लोक सभा च असी बहुमत च बैठे हाँ तो भारतीय संविधान की ये धारा 25(2) आ जिहड़ी इहनू बदलण दे लई इहनू रद्द करन लई पार्लीमेंट च मता लिया जाए। सो अज का दिन आ जिहड़ा मैं समझदा कि शायद प्रकाश सिंह बादल नूं याद नहीं होगा कि 31 वरे पहला मैं भारतीय संविधान की धारा 25(2) की कापी सी जिहड़ी उह अपने हत्थी साड़ी सी ते अज जदों मैं इस योग हाँ कि मैं किसे मंच ते किसे प्लेटफार्म ते जाके ये गल जिहड़ी बड़े जोर शोर नाल उठा सकदा ते उन्होंने चुप बट्टी हुई आ मकारी वाली चुप बट्टी हुई आ कदे भी उन्होंने इस पासे कोई बयान नहीं उन्होंने अज तक दिता। जिस तरह उन्होंने भूमि प्राप्ति वाला मुद्दा है जिहड़ा उह पार्लीमेंट दे विच पूरा गर्म है परंतु खुद प्रकाश सिंह बादल ने उस मुद्दे से हालांकि पंजाब सब तो वध वड्डा खेतीबाड़ी प्रधान सूबा है तो इतों के किसान के हित भी इस गल नाल जुड़े हुए ने परंतु प्रकाश सिंह बादल ने इस मुद्दे से मूँह नहीं खोलिया। उस तरह धारा 25(2) आ जिहड़ी उहदे ते उन्होंने अज तक जिहड़ा मूँह आ वह नहीं खोलिया। सो मैं समझदा कि अज का दिन उन्होंने ये गल जरूर याद करवाउंदा हो करवावे कि 31 वरे पहला मैं जिहड़ी एक कार्रवाई आ जिहड़ी वह सिखां दे हक विच कीती सी अज मैं उन्हू क्यों भुल गया। सो मैं समझदा कि अज दे दिन दा सब तो वड्डा इतिहास साडे लई इह दो वड्डे सबक ने कि एक असी अकाली दल दे उन्हां महान जरनैलां नू जिन्हां करके इस जथेबंदी नू शहीदां दी जथेबंदी आख्या जांदा अज उन्हां दा शहीदी दिन आ। जे असी उन्हां नू याद करदे हां तो सानूं उन्हां दे उन्हां कारनामें नू भी याद करना चाहिए तो सानूं यह भी याद करना चाहिए कि असी अज कित्थे खड़े हाँ।
ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਉਸ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਰਸ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀ ਧਾਰਾ 25(2) ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦਾ ਅੰਗ ਦੱਸਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਨਾ ਕੱਲ੍ਹ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਨਾ ਅੱਜ ਕਰਦੀ ਆ, ਨਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕਰੂਗੀ। ਉਸ ਧਾਰਾ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਧਾਰਾ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੋਦੀ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਧਾਰਾ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਲਈ ਨਾਗਪੁਰ ਜਿਹੜਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਕੇ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਭਗਵਾ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਜਾਵੇ ਕਿ ਸਿੱਖ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀ ਧਾਰਾ 25(2) ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹੀ ਕੌਮਾਂ ਸਦਾ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹੀ ਕੌਮਾਂ ਸਦਾ ਜਿਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਦਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਔਰ ਬੁਲੰਦੀਆਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵਿਦਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਓ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।